It's not a game, it's a rich thing. गाइस, तो मीटअप चल रहा है यहाँ पे बहुत बढ़िया से, बहुत सारे दोस्त यार मेरे आए हुए हैं। बट यहाँ पे एक स्पेशल इंट्रोडक्शन रॉयल रॉ राइडर्स क्लब। तो मेरे साथ है मेरे भाई राहुल और इनके साथ में इनके फेलो राइडर्स जो बहुत दूर से मुझसे मिलने आए हैं। तो बाकी कहाँ से आए हैं ये पूछ लो अपने अभी। ओके सर, हम रोपड़ से आए हैं, सुबह 5 बजे के चले हुए हैं जी। यार मतलब इतना प्यार मिल रहा है ना, यकीन नहीं हो रहा। देखो कितनी दूर से लोग आ रहे हैं चल चल के। देखो 4-5 घंटे की राइड करके यहाँ पहुँचे हैं जयसन भाई से मिलने के लिए, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। यही चीज़ें स्पेशल बनाती हैं। थैंक यू फॉर कमिंग। सही है। और ये भाई के पास अभी ब्रांड न्यू नीलिमा की बहन है, समझ लो ये भाई है। नाम क्या रखा आपने? एंजल। तो अपना इंट्रोडक्शन दो। सर, मेरा नाम है डेविड और मैं हूँ समराला से। तो जयसन सर को फॉलो करता हूँ, उनकी इंस्पिरेशन से बाइक ली है। टचिंग स्टोरी बिहाइंड दिस बाइक, यू नो। साथ में और राइडर्स भी आए हैं। मैं साहिल वरुण। भाई नाम भूल गया अपना। नर्वस हो गया आपको देख के, नर्वस हो गया। पंकु। कूल मैन। थैंक यू गाइस फॉर कमिंग। ओके सर। Are you ready guys? Ever ready? Yeah.